जो बीमार हुए हैं, जो बीमारी से ठीक होकर नहीं आ पाए हैं, उनके पर्याप्त जो खर्च हुआ है उसका पूरा मुआवजा दिया जाए और जिन बच्चों की मृत्यु हुई है उनको कम से कम 1 करोड़ रुपए का राशि दी जाए। और अभी जो इलाजरत बच्चे हैं, आज ही एक बच्चे की डेथ हुई ककई की बिलवा की, उस बच्ची को भी, उस परिवार के लोगों को भी जाकर प्रशासन तुरंत राहत प्रदान करे। पीछे और पीछे और पीछे। किस संदर्भ में धरना प्रदर्शन? प्रदेश कांग्रेस कमेटी, अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी और माननीय कमलनाथ जी, नकुलनाथ जी के निर्देश पर एक दिवसीय हमारे यहाँ धरना, जो पूरे जिले में सिरप के कारण, जो जहरीली सिरप के कारण बच्चों की मृत्यु हुई, उस संबंध में आज हम लोगों ने जिला अस्पताल परिसर में मुख्यालय में बैठने के जो निर्देश हुए थे, उस सब में हम लोग यहाँ बैठे हैं और सरकार से मांग कर रहे हैं कि विगत 1-1.5 साल में, 2 साल में जो कफ सिरप छिंदवाड़ा में कितना सप्लाई हुआ और कितने बच्चे इससे प्रभावित हुए, और उन प्रभावित बच्चों को मुआवजा दिया जाए जिन बच्चों की 1-1.5 साल में मृत्यु हुई है। और जितने भी बच्चे यहाँ अभी, जब से हम लोग धरना आंदोलन परासिया में, छिंदवाड़ा में किए, 25-26 बच्चों के नाम आए हैं, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे परिवार हैं जिनके नाम अभी नहीं आ पाए हैं। तो हम मांग करते हैं, हमारे कांग्रेस परिवार के लोग, माननीय कमलनाथ जी, नकुलनाथ जी के प्रदेश के लोग, की जो बीमार हुए हैं, जो बीमारी से ठीक होकर नहीं आ पाए हैं, उनके पर्याप्त जो खर्च हुआ है उसका पूरा मुआवजा दिया जाए और जिन बच्चों की मृत्यु हुई है उनको कम से कम 1 करोड़ रुपए का राशि दी जाए। और अभी जो इलाजरत बच्चे हैं, आज ही एक बच्चे की डेथ हुई ककई की बिलवा की, उस बच्ची को भी, उस परिवार के लोगों को भी जाकर प्रशासन तुरंत राहत प्रदान करे। हम सब मिलकर यह जो आज का धरना है, बड़े शांतिपूर्ण ढंग से यहाँ बैठे हुए हैं और चूँकि दुखी मन से हम लोग बैठे हुए हैं, हम लोग यही अपेक्षा करते हैं सरकार से कि छिंदवाड़ा एक जो हमारा जिला है, यह बाकी काफ़ी दुखी है। इन बच्चों के लिए हम लोग दुखी हैं, तो उनको राहत राशि प्रदान करें, उनको पूरे तरह सहयोग प्रदान करें। यही हमारे आज के धरने का उद्देश्य है।